साइंस का क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन नंबर 3 है, इंसुलिन की खोज किसने की थी? इंसुलिन की खोज सबसे पहले ऑप्शन फर्स्ट है बेंटिंग एवं वेस्ट, 2 ऑप्शन है डोमेक, सी है रॉन्ड रॉस और डी है हार्वे। ऑप्शन नंबर ए होगा बेंटिंग एवं वेस्ट ने इस इंसुलिन की खोज किए थे। 4 नंबर क्वेश्चन है, वनस्पति तेलों को घी में परिवर्तन किया जाता है किसके द्वारा? इसका ऑप्शन नंबर बी होगी हाइड्रोजनीकरण के द्वारा वनस्पति तेलों को घी में परिवर्तन किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 5 है, निम्नलिखित में कौन सी एक मिश्र धातु है? इसका मिश्र धातु ऑप्शन नंबर ए जस्ता है, बी स्टील है, सी सीसा है, डी एल्युमिनियम है। इसका ऑप्शन नंबर बी होगी स्टील, जो एक मिश्र धातु है।